Well, dear students, an important information. TG, terrestrial gravitation, AG, astronomical gravitation, GI, gravitational interaction. तो ये सर आइजैक न्यूटन ने 1686 में पुट फॉरवर्ड किए थे उस रीजन में. उसके बाद EI, इलेक्ट्रिक इंटरैक्शन, EMI, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरैक्शन, WI, वीक इंटरैक्शंस, ये जेम्स क्लार्क मैक्सवेल 1864. उसके बाद फिर वाइनबर्ग एंड अब्दुस सलाम 1979 रीजन में EWI. तो 1979 एरा में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वीक इंटरैक्शन आपको पुट फॉरवर्ड किया गया. उम्मीद करता हूँ ये एक नॉलेज प्लस होगा. थैंक यू.